हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम लोग पेंटिंग बनाने वाले हैं, मैं और मेरा बहन। तो आप लोग इस ब्लॉग पर बने रहिए। तो आइए चलते हैं, पेंटिंग को स्टार्ट करते हैं। तब तक के लिए आप लोग पेंटिंग एंजॉय करें। आज हम लोग वाटर कलर से नहीं बनाएंगे, आज हम लोग पेंसिल कलर से बनाएंगे। ये रहा पेंसिल कलर। तो पेंसिल कलर में लगेगा इरेजर, रबड़ और ये रहा पेंसिल, और इसी से ही बनाएंगे। और साथ में पेपर है। तो आइए चलते हैं, इस आर्ट्स वाला ब्लॉक को स्टार्ट करते हैं।
फाइनली पेंटिंग कंप्लीट हो चुका है। ये रहा कंप्लीट पेंटिंग। आई होप आप लोगों को ये पेंटिंग वाला वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग आर्ट्स पेंटिंग आते रहेगा और ब्लॉग भी आते रहेगा। और जो मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए थे, जल्दी से सब्सक्राइब कर देना। ऐसे ही इंटरेस्टिंग ब्लॉग आते रहेगा। तब तक के लिए बाय।